घने सुंदर वन जंगल के बीचों बीच एक बहुत पुरानी और साफ झील थी। इस झील के किनारे राजा नाम का एक मोर रहता था। राजा मोर को अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड था। जब वो अपने पंख फैलाता तो ऐसा लगता जैसे आसमान से इंद्रधनुष जमीन पर उतर आया हो। लेकिन उसकी जुबान बहुत कड़वी थी। उसी जंगल के एक जामुन के पेड़ पर चिंकी और मिंकी रहती थी। वे दोनों सादी सी भूरे रंग की गौरैया थीं। एक सुहावनी सुबह चिंकी और मिंकी झील पर पानी पीने गईं। वहाँ राजा मोर अपने पंख संवार रहा था। नमस्ते राजा भाई, आज आपके पंख बहुत चमक रहे हैं। हटो यहाँ से, तुम दो कौड़ी की चिड़िया मेरे पास मत आया करो। देखो मेरे पंख कितने नीले और सुनहरे हैं, और तुम दोनों धूल के रंग जैसे, न कोई रंग न कोई रूप। राजा भाई, रंग रूप तो ऊपर वाले की देन है, इसमें घमंड कैसा? चुप रहो, तुम मेरी बराबरी नहीं कर सकती। जाओ किसी सूखे पेड़ पर जाकर बैठो। बेचारी चिंकी और मिंकी उदास होकर वहाँ से उड़ गईं। पास ही बैठा एक बूढ़ा तोता ये सब देख रहा था। उसने राजा को समझाया, राजा, सुंदरता आज है कल नहीं, लेकिन व्यवहार हमेशा याद रहता है। पर राजा ने किसी की नहीं सुनी। 2 दिन बाद जंगल में हलचल मच गई। एक शिकारी जाल लेकर आया था। उसे शहर में बेचने के लिए सुंदर पक्षी चाहिए थे। चिंकी और मिंकी जो छोटी थीं और पत्तियों के रंग में छुप सकती थीं, उन्होंने शिकारी को देख लिया। वे तुरंत घने पत्तों में छुप गए। लेकिन राजा मोर अपनी मस्ती में झील किनारे नाच रहा था। उसे लगा कि उसकी सुंदरता देखकर कोई उसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा। शिकारी ने एक बड़ा सा जाल फेंका। राजा मोर के भारी और लंबे पंख जाल में बुरी तरह फंस गए। उसने उड़ने की कोशिश की, लेकिन वो तो हिल भी नहीं पा रहा था। राजा रोने लगा, बचाओ, कोई मुझे बचाओ। दीदी, इसे फंसे रहने दो, इसने हमारा बहुत अपमान किया। नहीं मिंकी, वो घमंडी जरूर है, लेकिन है तो हमारे जंगल का साथी। हमें उसकी मदद करनी होगी। दोनों नन्ही चिड़ियां तुरंत नीचे उतरी। चिंकी और मिंकी ने राजा मोर के जाल की रस्सियों को अपनी नुकीली चोंच से काटना शुरू किया। रस्सी मोटी थी, लेकिन दोनों ने हार नहीं मानी। राजा मोर की आंखों में आंसू आ गए। वो सोच रहा था कि जिन्हें मैंने धूल कहा, वही आज मेरी जान बचा रही हैं। जैसे ही जाल की मुख्य रस्सी टूट गई, चिंकी चिल्लाई, उड़ो राजा भाई, जल्दी उड़ो। राजा ने पूरी ताकत लगाई और भारी पंखों के साथ आसमान में उड़ गया। चिंकी और मिंकी भी फुर्र से झाड़ियों में घुस गईं। शिकारी हाथ मलता रह गया। शाम को राजा मोर चिंकी और मिंकी के पेड़ के पास आया। उसका सिर झुका हुआ था। उसने कहा, मुझे माफ कर दो। मेरे सुंदर पंख मुझे मुसीबत में ले आए, लेकिन तुम्हारे छोटे पंखों और बड़े दिल ने मुझे बचा लिया। उस दिन के बाद राजा मोर ने कभी किसी का मजाक नहीं उड़ाया।